low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we. Hi everyone, I am Vandana and I welcome you all to my YouTube channel Pharma and Jobs in Dubai. Friends, I have to share some news with you and it's a big news for me. And that is ki main aaj aap logon ko thank you bolna chahti hu. I would like to thank my all the subscribers and all the viewers jo bhi mere videos dekhte hain. Because I have completed I have now more than 1000 subscribers in my this YouTube channel. So on that regards, I would like to thank each and every one of you for subscribing to my channel and for watching my videos. So friends, because I never thought to go long on this. It was just a thought that pop up in my mind one day, just to start the YouTube channel on pharma, since I am from the pharma background and I was working here as a pharmacist. तो बस मैंने ऐसे ही सोचा कि मैं इस पे इसी टॉपिक पे कुछ थोड़ा सा एक यूट्यूब चैनल शुरू कर देती हूँ. बट बाई सींग योर रेस्पॉन्स एंड बाई सींग लाइक यू पीपल वॉन्ट टू नो मोर, सींग योर कमेंट्स बाय लाइक रीडिंग योर कमेंट्स एवरी डे इन माई वीडियोज. So I really got that energy that I should continue and I should upload more and more videos on the pharma sector in Dubai and the whole UAE to guide you people and to provide you all the helpful information that you people need to grow your career here in UAE. So once again, thank you everyone for viewing my videos, for watching my videos and becoming a part of my this small YouTube family, Pharma and Jobs in Dubai. So friends, now the second thing, there are many people who watch my video for the first time. बहुत सारे आप में से ऐसे लोग हैं जो पहली बार वीडियो देख रहे होते हैं एंड वो कोई भी जो भी वीडियो उनके YouTube लिस्ट में आती है उसको देख रहे होते हैं. सो एंड दे हैव लाइक नॉर्मल क्वेश्चन कि हम और इस कैसे करें, क्या करें, एग्जाम कैसे दें, स्टडी कैसे करें, और रिगार्डिंग फार्मासिस्ट सैलरी, रिगार्डिंग फार्मासिस्ट जॉब एंड ऑल. सो फॉर माई दोज व्यूअर्स हु आर वेरी न्यू टू माई चैनल और वन ऑफ यू हु इज वॉचिंग माई दिस वीडियो फॉर द फर्स्ट टाइम, सो दिस इज फॉर ऑल दोज पीपल दैट प्लीज वॉच माई अदर वीडियोज. आई हैव मोर देन 30 वीडियोज इन माई चैनल नाउ. सो जस्ट गो टू माई चैनल एंड जस्ट ओपन द प्ले लिस्ट. आई हैव मेड देयर लाइक 3 to 4 सेक्शंस. You can choose whichever section you want to watch and you can also choose whatever video you want to watch. Like according to your requirement, you can watch the videos. Okay, there are videos on pharmacist, there are videos on medical rep, there are videos on insurance, and also there are some other helpful videos, how you can apply for your DHA exam, the study material, all those kind of things, the syllabus for DHA. So please watch the playlist so that you will come to know all those things and you can move ahead in your if you want to come to Dubai, want to come to UAE. So like basic information, everything is there on my YouTube channel. So just go and watch my playlist so that you come to know. So now let's begin the topic for today. So friends, aaj ka topic hai, aapko pata chali gaya hoga by the title. सो इट्स लाइक अबाउट लाइक आप में से बहुत लोग मुझसे पूछते रहते हैं क्योंकि फार्मा डज नॉट मीन्स ओनली फार्मासिस्ट. फार्मा इज अ ह्यूज वर्ड, इट्स हैज इट हैज अ वेरी बिग मीनिंग एक्चुअली. सो देर आर मेनी व्यूअर्स, देर आर मेनी फ्रेंड्स ऑफ माइन एंड देर आर मेनी पीपल हु आर वर्किंग इन द फार्मा इंडस्ट्री हु आर नॉट वर्किंग एज अ फार्मासिस्ट और हु डोंट वॉन्ट टू मेक देयर करियर एज अ फार्मासिस्ट. तो उन लोगों के लिए कई अलग तरह की जॉब्स हैं क्योंकि एज आई सेड फार्मा इज अ वेरी बिग फील्ड, इट्स अ वेरी बिग सेक्टर. तो जिन लोगों को फार्मासिस्ट की जॉब नहीं करनी है या फार्मासिस्ट से रिलेटेड कोई जॉब नहीं करनी है और उनके पास इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है, दे आर फ्रॉम द इंडस्ट्री बैकग्राउंड, फार्मा इंडस्ट्री बैकग्राउंड, उसमें भी डिफरेंट डिफरेंट हम लोगों के फील्ड्स हैं एज वी ऑल नो, क्यू ए, क्यू सी, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन
analysis, R&D, and etc. So many. So for those people, और आप लोगों के मैं comments काफी बार इससे related पढ़ते रहती हूँ और मैंने आपको बोला कि I'll upload soon, so today I'm going to make that video. So in this video today, I will share with you some pharmaceutical industries or some pharmaceutical companies which are here in UAE. As I said, I will not say Dubai, I will talk about UAE because Dubai तो एक emirate है छोटा सा, उसके अलावा यहाँ पे और कई सारे emirates हैं, 7 emirates are there in UAE. तो overall UAE, तो आप उन सारी so that आपको उन सारी industries के बारे में पता चले, companies के बारे में पता चले जो कि manufacturing में है. बिकॉज एज आई ऑलवेज सेट कि यहाँ पर रिटेल वर्क ज्यादा है, बट ऐसा नहीं है. नाउ स्लोली स्लोली मैन्युफैक्चरिंग इज ऑल्सो लाइक ग्रोइंग इन यू ए एंड देर आर मेनी कंपनीज हु आर टाइंग अप विद द यू ए मिडल ईस्ट एंड दे आर कमिंग टू दुबई टू अदर एमिरेट्स ऑफ यू ए एंड ओपनिंग देयर आर एन डी प्लांट्स हियर, ओपनिंग देयर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हियर इन यू ए. तो उसमें चलिए, इसकी एक बहुत बड़ी लिस्ट है अगेन. तो जितना मुझे पता है अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज और थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों के लिए थोड़ा सर्च भी किया है, सो बेस्ड ऑन बोथ मैं आपको कुछ कंपनीज के, कुछ इंडस्ट्रीज के फार्मास्यूटिकल जो कि मैन्युफैक्चरिंग में है उनके नाम बताऊंगी. ओके तो इसमें हम सबसे पहली जो यहाँ पे कंपनी है उसके बारे में बात करते हैं. पहली इन द सेंस कि सबसे बड़ी जो कंपनी है, सबसे बड़ी यहाँ पर है गल्फ फार्मास्यूटिकल, जुल्फर गल्फ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज. तो ये यहाँ पे सबसे बड़ी कंपनी है पूरे यूएई में और ये यहाँ का जो एक एमिरेट है रसल खेमा वहाँ पे बेस्ड है. 1980 में ये कंपनी जो थी इस्टेब्लिश हुई थी इन 1980 एंड इट्स अ वेरी बिग कंपनी इन मैन्युफैक्चरिंग. इनका बहुत बड़ा ह्यूज प्लांट है रसल खेमा में. इसके अलावा भी इनके पांच और अलग अलग जगह पे प्लांट्स हैं इन द यूएई इटसेल्फ. ओके छोटे छोटे प्लांट्स इन लोगों ने और खोल रखे हैं, प्लांट्स यानी कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स. और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट मेडिसिन का, डिफरेंट डिफरेंट हमारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चर होता है, लाइक द टैबलेट्स हैं, कैप्सूल्स हैं, लिक्विड डोजेस फॉर्म्स हैं, उसके अलावा सॉलिड डोजेस फॉर्म्स, ये कैप्सूल्स एंड ऑल. उसके अलावा कॉस्मेटिक रेंज भी है और काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं दिस जुल्फर कंपनी के. और ये कंपनी में मतलब इट्स अ वेरी बिग कंपनी कि यहाँ पे मोर देन 5000 एम्प्लॉयज काम करते हैं, मतलब 5000 से ज़्यादा एम्प्लॉयज हैं इनकी कंपनी में. मोर देन 5000 पीपल आर वर्किंग इन जुल्फर इन द मेन प्लांट एज वेल एज इन देयर डिफरेंट स्मॉल स्मॉल यूनिट्स दैट दे हैव ओपेंड. सो गाइज और इनकी जॉब्स भी निकलती रहती हैं. मैंने कुछ आई थिंक पीछे अपनी कुछ वीडियोस में मैंने इनकी कुछ जॉब्स पोस्ट भी करी थी विच वर लेटेस्ट. ओके और जॉब्स इन लोगों की निकलती रहती हैं बीच बीच में जो कि रिलेटेड टू देयर फार्मा मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड होती है. बहुत वाइड रेंज ऑफ इन लोगों के प्रोडक्ट्स हैं और ये बल्क में, जैसे हमारे इंडिया में कुछ बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं जो बहुत बल्क में बनाती हैं, तो इसी तरह से ये भी बल्क में मैन्युफैक्चरिंग होती है और मिलियंस ऑफ धिरम्स का इनका ईयरली टर्नओवर है इस कंपनी का. सो इट्स अ वेरी बिग कंपनी, अ वेरी ह्यूज कंपनी हियर इन यूएई और जॉब्स में वैकेंसीज निकलती रहती हैं, तो आप लोग आराम से इस कंपनी में ट्राई कर सकते हैं. ठीक है और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर यूएई नेशनल्स भी हैं, यूएई नेशनल्स के अलावा बाहर के लोग भी हैं, मैं लाइक एक्सपेक्ट्स भी हैं जो कि लाइक वी ऑल आर. ओके सो दिस इज द बिगेस्ट कंपनी, सो दिस वॉज द फर्स्ट कंपनी आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट टू यू. सो नाउ सेकेंड कंपनी के बारे में हम बात करेंगे, वो है आपका नियो फार्मा. नियो फार्मा भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी कंपनी है, लाइक इसके भी ये इंडियन ओनर की कंपनी है और इनके यहाँ पे हॉस्पिटल्स हैं और इनकी ये कंपनी है नियो फार्मा और इनके भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, सॉलिड डोजेस फॉर्म, लिक्विड डोजेस फॉर्म और इसमें ये लोग डील करते हैं. और नियो फार्मा यहाँ पे काफ़ी बड़ा ब्रांड भी है, सप्लायर चेन भी है बिकॉज इनका अपना सप्लाइंग चेन भी है, बिकॉज दे हैव हॉस्पिटल्स, दे हैव क्लिनिक्स एंड दे हैव दिस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट. और ये आई थिंक आबू धाबी बेस्ड है नियो फार्मा. सो ये भी एक बड़ी कंपनी है, इंडियन ओनर है इसका और यहाँ पे भी बहुत सारे एम्प्लॉयज
like they are working here. They have this also are one of the big units here in UAE. So Pharmex जो है ये solid doses forms and liquid doses forms. Solid doses form like tablets, capsules इनमें deal करती है and liquid doses forms and then ये ointments वगैरह इनमें ये deal करती है. So this is the manufacturing unit for this and they have their manufacturing plant in Dubai Science Park. ये दुबई साइंस पार्क यहाँ पे एक जगह है जहाँ पर कई सारी नई फार्मेसी नई फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज जो है अब आ रही हैं और कई सारी वहाँ पे हैं ऑलरेडी. इसके अलावा कुछ और फ्री जोन्स भी हैं जिनके नाम आप अभी मेरे से आगे जानेंगे इन द लाइक जैसे जैसे मैं आपके साथ कुछ और कंपनीज डिस्कस करूँगी. तो काफ़ी बड़ी यूनिट है ये भी फार्मेक्स की भी और अच्छी यूनिट है और आप लोग चाहें तो इस कंपनी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं. सो ये हमने अभी तीन कंपनियों के बारे में बात करी है. पहली थी जुल्फार, दूसरी थी न्यू फार्मा, तीसरी है फार्मेक्स फार्मास्यूटिकल्स, चौथी हम बात करेंगे ग्लोबल फार्मा के बारे में. तो ग्लोबल फार्मा भी यहाँ पर लोकल बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और ये भी आई थिंक इंडियन ओनर्स हैं इस कंपनी के भी. एंड अपार्ट फ्रॉम देयर इसमें भी कई सारे एम्प्लॉयज यहाँ पे काम करते हैं. इट्स ऑल्सो अ बिग मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एंड डील्स विद द सॉलिड डोजेस फॉर्म, द लिक्विड डोजेस फॉर्म, ऑइंटमेंट्स एंड अदर काइंड ऑफ थिंग्स. और ये भी दुबई बेस्ड कंपनी है, यूएई बेस्ड कंपनी है. तो ये एक और कंपनी है जहाँ पे आप लोग अगेन अपना लक ट्राई कर सकते हैं इन द फ्यूचर. वो सारे लोग जो कि फार्मा इंडस्ट्री को बिलोंग करते हैं और चाहते हैं कि विद प्रीवियस एक्सपीरियंस दे कम टू दुबई और दे कम टू यूएई एंड मेक देयर करियर यू नो इन द क्यूए क्यूसी इन द मैन्युफैक्चरिंग इन द आरएनडी इन प्रोडक्शन और इन ऑल दो सेक्टर्स विच आर इनसाइड द फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री. तो आप लोग इन कंपनीज में ट्राई कर सकते हैं और अपना लक यहाँ पे आजमा सकते हैं और इन फ्यूचर यहाँ पे आके काम कर सकते हैं. सो तीन कंपनीज के बारे में हमने बात करी. अब हम बात करेंगे नंबर फोर्थ कंपनी की. जो कंपनी है जिसके बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ ये है डाबर. सो डाबर इंडस्ट्रीज का यहाँ पे एक छोटा सा प्लांट है दैट इज लोकेटेड इन रसल खेमा, लाइक ऑन द वे टू अजमान रसल खेमा, ऑन द वे टू रसल खेमा एक्चुअली इट इज लोकेटेड देयर. वहाँ पे कुछ और भी इंडस्ट्रीज हैं. इनफैक्ट वो प्लांट दूर से मैंने भी देखा है बिकॉज लाइक लास्ट मंथ आई हैड गॉन टू रसल खेमा. इट वॉज अ स्मॉल विजिट. सो फ्रॉम द हाईवे आई हैड ऑल्सो सीन दैट प्लांट. इट्स अ स्मॉल प्लांट एंड इट्स ऑफ डाबर. सो डाबर इज एन इंडियन इंडिया बेस्ड कंपनी. सो ऑब्वियसली बात है फिर उसके ओनर्स भी इंडियन ही होंगे. सो डाबर का भी एक प्लांट है यहाँ पे जो कि डाबर के जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें से कुछ मेन प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे होता है. And we have here local Dabur made products in the supermarkets, in the basically in the supermarkets में ज़्यादा है. Pharmacies में थोड़ा कम है Dabur के products, क्योंकि like Dabur toothpaste and so many other products like Dabur Chyawanprash and तो ये उन उस तरह के herbal आयुर्वेदिक जो products है उन पर ये लोग deal करते हैं. So friends Dabur के जो भी products हैं basic products हैं जो India में भी मिलते हैं तो उसमें से कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कि यहाँ पर ये डाबर इंडस्ट्री जो है ये जो स्मॉल यूनिट है जो लोगों ने ओपन की है रसल खेमा में ये लोग वहाँ पे मैन्युफैक्चर करते हैं. तो ये भी एक कंपनी है, इंडियन बेस्ड ओनर है इनके और ये भी एक कंपनी है मतलब जहाँ पे आप लोग जॉब के लिए इन फ्यूचर ट्राई कर सकते हैं क्योंकि इनका भी एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट यहाँ पे है. सो दिस इज द फिफ्थ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी दैट आई हैव डिस्कस्ड विद यू. अब हम नंबर सिक्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के बारे में बात करेंगे. ये है वॉक हार्ट मैन्युफैक्चरिंग एंड आरएनडी यूनिट. ये आपका जेबल अली फ्री जोन में है. जेबल अली एक जगह है यहाँ पे दुबई में और वहाँ पे सारी कंपनीज इंडस्ट्रीज ये सारी चीज़ें हैं. तो जैसे कि इंडिया में भी कुछ प्लेसेस ऐसी हैं जहाँ जो कि सिर्फ इंडस्ट्रियल एरिया है तो इस तरह का जेबल अली भी जो है जेबल अली फ्री जोन ये भी इंडस्ट्रियल एरिया है. सो दिस कंपनी इज लोकेटेड देयर और ये अभी नई कंपनी है. उसके बाकी कंपनी जिसकी भी लाइक ब्रांचेस ऑल ओवर द वर्ल्ड हैं बट ये यहाँ पे अभी रिसेंटली ओपन हुई है. आई थिंक 2018 में ही ये कंपनी यहाँ पर लाइक वर्किंग्स का स्टार्ट हुआ है इन 2018.
बट नई कंपनी है, अच्छी कंपनी है और इसमें भी काफ़ी स्कोप है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये भी मैन्युफैक्चरिंग में है और R&D भी इन लोगों की है, लाइक दे हैव स्टार्टेड देयर R&D यूनिट एज वेल। तो जिन लोगों का एक्सपीरियंस R&D में है वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, जिन लोगों का एक्सपीरियंस मैन्युफैक्चरिंग में है वो लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और ये भी अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है और अभी रिसेंटली यहाँ पे आई है दुबई में, तो इसलिए काफ़ी मतलब न्यू टेक्नोलॉजीज़ के साथ इन लोगों ने अपना R&D सिस्टम स्टार्ट किया हुआ है। सो दिस इज़ ऑल्सो अ बिग कंपनी एंड यू गाइज कैन ट्राई योर लक इवन इन दिस कंपनी। एंड द नेक्स्ट वन आई विल टॉक अबाउट इज़ द हिमालयन ड्रग कंपनी। हिमालयन ड्रग कंपनी हम सबको पता है दैट्स अ इंडियन ओनर बेस्ड कंपनी। ओके, इनका मेन प्लांट आई थिंक इंडिया में बेंगलोर में है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। सो ये जो कंपनी है हिमालयन हेल्थ केयर, इनका यहाँ पर एक R&D यूनिट चालू होने वाली है फ्रॉम द ईयर 2021, यानी कि नेक्स्ट ईयर से। और ऑलरेडी इसका उन लोगों ने मतलब यहाँ पे इन लोगों की ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, वो प्लांट सेटअप वगैरह सब कुछ चल रहा है ऑलरेडी। तो दिस इज़ इट्स ऑल्सो गोइंग टू बी अ गुड न्यूज़ फॉर दोज हु आर वर्किंग ऑलरेडी इन हिमालया एंड दे वॉन्ट टू कम हियर एंड वर्क हियर इन हिमालया दुबई। तो नेक्स्ट ईयर 2021 से ये कंपनी चालू हो जाएगी, तो यानी कि यहाँ पर भी हायरिंग होगी, हंड्रेड्स ऑफ जॉब निकलेंगी, आई थिंक मोर देन हंड्रेड्स ऑफ जॉब निकलेंगी, तो आप लोग उसके लिए भी ट्राई कर सकते हैं। सो दिस इज़ अनदर थिंग, क्योंकि यहाँ पे हिमालय के बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिलते हैं, फार्मेसीज में बहुत सारी हिमालय की रेंज है, इसके अलावा हिमालय की बहुत सारी कॉस्मेटिक रेंज है जो कि फार्मेसी में रहती है, इसके अलावा सुपरमार्केट्स, मॉल्स वगैरह में भी मिलती है। तो वो सारी अभी मैन्युफैक्चरिंग आती है इंडिया में ही होती है और वो UAE के लिए प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे कि और भी बहुत सारी कंपनीज इंडिया में करती हैं। बट दिस इज़ द यूनिट दे आर ओपनिंग हियर, तो फिर जब ये यूनिट यहाँ पे चालू हो जाएगी तो यानी कि मैन्युफैक्चरिंग का काम भी उन लोगों का चालू होगा यहाँ पे। सो यू गाइज कैन अप्लाई फॉर दिस कंपनी, यू कैन सी फ्रॉम व्हेन द हायरिंग आर स्टार्टिंग एंड ऑल, एंड आप लोग अप्लाई कर सकते हैं एंड यू कैन मेक योर करियर फ्रॉम हियर, बिकॉज ये कंपनी अभी स्टार्ट होने ही वाली है, हुई नहीं है एज आई सेड कि 2021 से इनका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, सॉरी इनकी R&D यूनिट यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। सो दिस वॉज अबाउट द हिमालयन ड्रग कंपनी दिस वॉज, एंड बिफोर दैट हमने थोड़ा डाबर के बारे में बात की जिसका यूनिट यहाँ पे रसल खेमा में है, स्मॉल यूनिट मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। नाउ सो नेक्स्ट कंपनीज इन द सीरीज इज वेल फार्मा मेडिकल सॉल्यूशंस LLC। सो ये कंपनी जो है ये आबूधाबी में है, आबूधाबी मैंने आपको पहले भी बता रखा है, इट्स द कैपिटल ऑफ UAE। सो ये कैपिटल सिटी में है वेल फार्मा, और इसके भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स वेल फार्मा के यहाँ पे दुबई में फार्मेसीज में ऑल ओवर द UAE इनकी सप्लाईज होती है। सो दिस इज़ ऑल्सो बिग यूनिट, बड़ी यूनिट है वेल फार्मा की आबूधाबी में, और ये भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, तो इनके भी लाइक सॉलिड डोजेज और लिक्विड डोजेज में ही इनका भी ज़्यादा वर्क है। बहुत ज़्यादा डिटेल में तो मुझे भी नहीं मालूम है, बट जितना मुझे डिटेल में जितना भी मुझे थोड़ा बहुत पता है तो वो सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके संग शेयर कर रही हूँ। और फ्रेंड्स मतलब मैंने इस वीडियो में आप लोगों को जितना भी बता रखा है वो मेरी इन्फॉर्मेशन जो मैंने गैदर की है उससे मुझे पता है, और जो भी मैं बता रही हूँ वो ऐसा कोई गलत नहीं है, बट आप लोग उसको बिल्कुल ऐसा मत लीजिएगा कि आपने तो ऐसा ऐसा कहा था, इस तरह से मत लीजिएगा, बिकॉज बट दीज कंपनीज आर देयर, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स आर देयर, बाकी जॉब लगना नहीं लगना इट्स डिपेंड्स ऑन अवर लक, तो ये तो सिंपली लक के ऊपर है, बिकॉज देखिए वैकेंसी होती है एक या दो, और उसके लिए जो अप्लाइंग करने वाले कैंडिडेट्स होते हैं वो होते हैं लाइक इन हंड्रेड्स, तो इट सिंपली डिपेंड्स ऑन अवर लक। सो नाउ नेक्स्ट इन दिस सीरीज इज एस फार्मास्यूटिकल्स, और ये भी एक अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, और दिस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इज ऑल्सो बेस्ड इन आबूधाबी। सो ये कंपनी जो है आबूधाबी बेस्ड है और आबूधाबी में इसका प्लांट है मैन्युफैक्चरिंग का। तो एस फार्मास्यूटिकल्स इज अनदर इन दिस सीरीज, और ये लोग भी काफ़ी रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करते हैं। जनरली यहाँ पर लाइक पेरेंट्रल्स का भी बहुत ज़्यादा नहीं है, बट सॉलिड और लिक्विड डोजेस फॉर्म्स का यहाँ पे काफ़ी है, एंड दे आर ऑल्सो डीलिंग विद सॉलिड डोजेस फॉर्म्स एंड लिक्विड डोजेस फॉर्म्स, एंड दिस इज ऑल्सो अ बिग यूनिट, अ गुड यूनिट, सो इन फ्यूचर यू कैन ट्राई योर लक इवन इन दिस कंपनी।
Next is Mark Ellis Pharmaceuticals. So this Mark Ellis, this is also Abu Dhabi based company. Their plant is, manufacturing plant is in Abu Dhabi. और मोस्टली ये लोग वैक्सीन्स बनाते हैं. सो दे आर मोस्टली द मैन्युफैक्चरर्स ऑफ वैक्सीन्स. अपार्ट फ्रॉम दैट दे ऑल्सो हैव सम अदर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग, बट वैक्सीन्स ज़्यादातर यहाँ पे मार्क एलिस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है बेस्ड इन अबू धाबी वहाँ से रहती है. अपार्ट फ्रॉम दैट इम्पोर्ट तो यहाँ पे सब जगह से होता ही है. एज आई ऑलरेडी टोल्ड यू, वी हैव अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स दैट आर इम्पोर्टेड फ्रॉम द अदर countries and big companies that includes wide range of solid dosage form, liquid dosage form, parenterals and baby care range supplements etc. So we have all this imported medicines, important supplements and products from the other countries. But now, as I am saying that UAE is growing in pharmaceutical sector as well. So in the coming time there will be a lot of vacancies, there will be a lot of companies emerging here, coming here for this manufacturing thing, and they will have a lot of vacancies open for you guys, so you people can apply. And meanwhile, whatever these companies I have discussed with you, you can try your luck in these companies. Okay, so now the next company in the series is Vaiko Pharmaceutical Company. ये Jebel Ali Free Zone में है और ये भी आपका tablet, capsules, liquids, creams, ointments, इन इस तरह के pharmaceutical products में deal करती है. And the manufacturing of these products deal करती है. This also a good company. ये भी थोड़ा पुरानी company है और Jebel Ali Free Zone यहाँ पर है, industrial area है, वहाँ पर ये company located है. सो एक और है क्विस्ट न्यूट्रा फार्मास्यूटिकल कंपनी. ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये है दुबई बेस्ड, ये दुबई में है ये भी. और दिस इज अनदर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी. एक और फार्मास्यूटिकल कंपनी है और वो है लाइफ फार्मा. ये आपका यूएस एफडीए अप्रूव्ड कंपनी है और ये भी जेबल अली फ्री जोन में इसका यूनिट है और ये सॉलिड और लिक्विड डोजेस फॉर्म्स में डील करती है. और काफ़ी प्रोडक्ट्स हैं यहाँ पे लाइफ फार्मा के हम लोगों की फार्मेसीज में. सो दिस इज़ अनदर कंपनी विच इज़ डीलिंग विद द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स और दुबई बेस्ड है, दुबई फ्री जोन में इनका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है. सॉलिड और लिक्विड डोजेस फॉर्म पर ही ये ज़्यादातर इनके यहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है. सो आई थिंक फ्रेंड्स, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज मैंने आज आप लोगों के संग डिस्कस की हैं इस वीडियो में. ओके, आई थिंक अगर मैं आपको एक बार इन कंपनीज के नेम बताऊं जो मैंने आज आप लोगों के साथ डिस्कस किया है. सो जस्ट लेट मी गो थ्रू व्हाट ऑल आई हैव टोल्ड यू. तो पहले मैंने आपको जुल्फार के बारे में बताया. सो दिस जुल्फार गल्फ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज, ये यहाँ की सबसे बड़ी कंपनी है. एज आई टोल्ड यू, मोर देन 5000 एम्प्लॉयज इस कंपनी में है. तो आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी कंपनी है, कितना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और कितने बल्क में ये लोग प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करते हैं. इसके अलावा मैंने आपके संग न्यू फार्मा फार्मास्यूटिकल्स के बारे में डिस्कस किया, ग्लोबल फार्मा के बारे में आपको थोड़ा सा बताया, लाइफ फार्मा के बारे में बताया, मेड फार्मा के बारे में बताया, फार्मेक्स फार्मास्यूटिकल्स के बारे में आई हैव टोल्ड यू, एंड हिमालयन का यहाँ पे नेक्स्ट ईयर प्लांट आने वाला है. ग्लोबल रिसर्च सेंटर, दिस इज गोइंग टू ओपन इन दुबई साइंस पार्क नेक्स्ट ईयर फ्रॉम 2021. सो अगेन अ लॉट ऑफ वैकेंसीज विल कम अप इन दिस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट. So it's a good chance for all those who are working in the R&D sector, and those who are working in the manufacturing can also try, maybe side by side if they are thinking to open the manufacturing unit for some products, so they can hire, they will hire those candidates also. Then there is a Dabur plant in Ras Al Khaimah, then Walk Heart manufacturing and R&D unit that is in Jebel Ali Free Zone, then Well Pharma Medical Solutions LLC, this is in Abu Dhabi, this is also a manufacturing company. Then Mark Ellis Abu Dhabi, which is dealing with the vaccine manufacturing. And then Ace Pharmaceuticals, this is also in Abu Dhabi. And Quest Nutra Pharma Company, this is a manufacturing company, this is based in Dubai Free Zone. Then Vaiko Pharmaceuticals, this is in Jebel Ali Free Zone area in Dubai, dealing with the care tablets, capsules, ointments, creams and this kind of products. इसके अलावा भी यहाँ पे कुछ कंपनी है. Synergy Pharma एक बड़ी कंपनी है यहाँ पे.
यूजुअली विटामिन डी के प्रोडक्ट्स पे ये डील करते हैं. सो गाइज, दिस वॉज ऑल अबाउट द फार्मा कंपनीज इन दुबई, स्पेशली मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज. और फार्मा कंपनीज यहाँ पे बहुत सारी हैं, बट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो कि दुबई में है एंड दे डील विद द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ दीज वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स. एंड यू पीपल हु बिलोंग टू द फार्मा इंडस्ट्री, हु हैव अ गुड बैकग्राउंड फ्रॉम फार्मा इंडस्ट्री, वर्किंग इन फार्मा कंपनीज, वर्किंग इन फार्मा इंडस्ट्री एंड हु हैव गुड ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन दिस फील्ड, तो आप लोग इन कंपनीज के लिए ट्राई कर सकते हैं जॉब के लिए. तो इन माई अपकमिंग वीडियो आई विल शेयर विद यू पीपल सम अदर, लाइक आई विल प्रिपेयर अ लिस्ट ऑफ फार्मास्यूटिकल कंपनीज फॉर यू पीपल. सो इन द नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो आई विल कम अप विद ऑल द फार्मास्यूटिकल कंपनीज, लाइक मेजर एंड मैक्सिमम, हाउ मच आई कैन ब्रिंग अप according to my information for you guys, and also like how you can apply in all these companies for your job in the future. So stay tuned for my upcoming video and thanks a lot, and please subscribe to my channel agar aap log ne subscribe nahi kiya hai, aur jo log naye hain please watch my previous videos in the playlist in my channel. Usme sari information hai jaise maine aapko bata rakha hai, and all those videos are very helpful. और आप, मुझे लगता नहीं है कि आपको उस तरह का कंटेंट किसी और YouTube चैनल पे मिलेगा जो कि मैंने क्रिएट किया है. सो प्लीज़ गो थ्रू माय प्लेलिस्ट फॉर ऑल दोज व्यूअर्स हु आर न्यू टू माय YouTube चैनल एंड वाचिंग दिस वीडियो फॉर द फर्स्ट टाइम. सो थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग दिस वीडियो एंड हैव अ नाइस डे अहेड.